गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे आप सब लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे, बढ़िया ही रहे। तो गाइस आज चलेंगे अपन रिवोल्ट के शोरूम पे, क्योंकि रिवोल्ट का बैटरी बैकअप थोड़ा कम चल रहा है, थोड़ा एवरेज कम दे रही है, तो इसको दिखाएंगे पहले। और इसके बैटरी शो के थोड़े जल रहे हैं, थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो वो भी दिखाएंगे। तो चलते हैं, आपको शोरूम पे लेके चलते हैं। तो गाइस रिवोल्ट उतर रही है, देखो गाड़ियाँ। तो गाइस फाइनली अपन शोरूम पे पहुंच चुके हैं। गाइस ऑफिस में तो कोई है ही नहीं, रिवोल्ट के ऑफिस खाली हो चुके हैं। कहाँ गए सब? कहाँ गए सब? कहाँ? ऊपर? वीडियो चल रहा है। हाँ। आई एम यू वाली कंपनी में टेक्नीशियन। ये रिवोल्ट का टेक्नीशियन है। शक्ल देखो एक बार इसकी, तेरी बढ़िया लग रही है। यार न्यू बाइक्स में हेडलाइट थोड़ी चेंज आई है अभी। कितने किलोमीटर चल गई? ये 15.5 प्लस चल गई। बैटरी बैकअप भी बहुत कम दे रही है, एवरेज भी कम दे रही है। मतलब सेकंड मोड में अपन चलाएं तो 70 से 80 किलोमीटर के ऊपर आसपास ही निकाल रही है। तो मैं आपको सॉकेट आएगा, इसमें सॉकेट लगवाना हो तो बता देना, चेक करवा। हाँ, तो उसमें आप उसका कंट्रोलर चेंज करवाओगे या क्या चेंज करवाओगे आप? सर वो बताएंगे, करवाते हैं, लिख देते हो कंट्रोलर। हाँ, कंट्रोलर लिख लो। तो जीपीएस इसका कभी कभी काम करता है, कभी कभी नहीं करता है। सर्वर डाउन है, देख मेरे को चेक करवाते हैं। कभी तो चलता है, कभी नहीं चलता। कभी नहीं चलता। कब से आ रही है दिक्कत? ये दिक्कत तो शुरू से ही आ रही। कभी कभी 15 दिन बंद रहता है, कभी कभी रेगुलर 15 दिन रेगुलर चल जाता है। अभी 20 से बंद, 26 तारीख बंद, 1 तारीख को चल गया, फिर 3 दिन से बंद पड़ा। तो मैं पूछ के बता दूँगी। ये सीन ज़्यादा चल रहा है, रेंज बहुत कम आ रही है इसकी। रेंज बहुत ही कम आ रही है। चेंज कराना हो ना तभी बता पाऊँगी मैं। और मेरी वाली को सब चार्जर वाला छोड़ के आया, गोली बाद आएगा सारा काम। हाँ जी सर। मैडम रिफंड का आप वो स्टेटस चेक कीजिए, कितना टाइम लगेगा। रिसिप्ट में पूरी रख लें। गाइस कंप्लेंट रजिस्टर हो चुकी है, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहें।